डिस्प्ले हमने एकदम आराम से काट लिया है। ये काम उतना भी इजी नहीं है, आप लोग ध्यान से करिएगा, थोड़ा सा टाइम भी लगेगा। पहले इसको हम मिडिल पैनल को ओपन कर लेते हैं। ओपनर का मदद से भी हम मिडिल पैनल ओपन कर रहा है। आप लोग ध्यान से देखिएगा, जो पावर ऑन ऑफ और वॉल्यूम पत्ता है उस साइड में ओपनर ने ही घुसाना है, नहीं तो वो टूट भी जा सकता है। पावर ऑन ऑफ स्विच और वॉल्यूम स्विच टूट भी जा सकता है। और नीचे का जो होम बटन का पत्ता आप लोग संभाल के देख के ओपन कीजिएगा, खोलिएगा नहीं तो बहुत टूट जाएगा। तो होम बटन का पत्ता तो बहुत दिक्कत हो जाएगा। जैसे आप लोग देख पा रहा है, मैंने उठा लिया, एक साइड उठ गया। जैसे देख पा रहा है, एक साइड उठ गया, दूसरा साइड अभी वो दूसरा साइड भी छूट जा रहा है। ऐसे देख पा रहा है, एकदम संभाल के। अब देख पा रहा है, जो पावर ऑन ऑफ स्विच ये भी डैमेज है और वॉल्यूम पत्ता थोड़ा हल्का सा डैमेज है। मतलब अरे जो स्पीकर का लाइन है, ये किसी ने काम किया है पहले, थोड़ा सा जंपर वगैरह लगा के रखे हैं। अरे बोर्ड डैमेज है, दिखाई दे रहा है, बोर्ड में पानी गया है, बोर्ड पूरा डैमेज है। हम हेडफोन जैक और जो बैक और होम बटन का जो पत्ता है उसको अलग कर दिया। मेन बोर्ड को भी हम निकाल ले रहा है अभी। ये वाइब्रेटर है और ये बहुत गंदगी है, इसमें इसको क्लीन करना पड़ेगा पूरा सफाई से एकदम। पहले हम टेस्ट कर लेते हैं और एक बार इसका कैमरा ओपन कर दे रहा है अभी। पहले एक बार जो बैटरी BSI पॉइंट है टेस्ट कर लेंगे और इसको क्लीन कर देंगे अच्छा से। थोड़ा सा थिनर का मदद से हम क्लीन कर ले रहा है, एकदम अच्छा से बढ़िया से एकदम क्लीन कर रहे हैं। कहीं पे जो शॉर्ट वर्ड रहेगा तो वो हट जाएगा इससे, और जो डैमेज हुआ है उसको भी रिपेयर हो जाएगा। देख पा रहा है, अच्छा से हम क्लीन कर लिया है। फिर भी और एक बार जो बैटरी कनेक्टर साइड में भी कर देते हैं क्लीन। इसके अंदर कुछ गया था। मल्टीमीटर को बजार मोड में रख के हम बैटरी का जो कनेक्टर का बाहर है कनेक्शन वो चेक कर लेते हैं। देख रहा है सब कुछ कनेक्शन सही है एकदम, हमको सही लग रहा है। जो बैटरी का चारों पॉइंट है, ये जो 3 नंबर लाइन है वो ग्राउंड है और मिडिल में BSI और एकदम 1 नंबर पॉइंट है वो पॉजिटिव साइड है। देख पा रहा है लाइन आ रहा है, बजिंग भी हो रहा है। जैसे देख पा रहा है 300 आके चल जा रहा है, मतलब कनेक्टर में गड़बड़ी है। कनेक्टर पहले चेंज करना पड़ेगा हमको। रीडिंग आ रहा है, छोड़ दे रहा है। पहले हम इसको कनेक्टर चेंज करते हैं। अभी जो हीट प्रूफ टेड हम लगा देते हैं IC का पैनल का ऊपर में, और इसको हम ये वाला जो ओरिजिनल कनेक्टर है सैमसंग का 4 पिन का, वो हम इधर ही इस्तेमाल करेंगे। हीट 250 से 350 तक रखना और थोड़ा सा हल्का पेस्ट डाल के इसको उखाड़ना पड़ता है। पहले से कनेक्टर ख़राब है इसलिए हम थोड़ा सा ज़्यादा हीट डाल दे रहा है, क्योंकि कनेक्टर बचाना नहीं है हमको, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा हीट डाल के
पिघला दे रहा है। कनेक्शन 250 से 200 से 250 तक हीटिंग रखने से काम कनेक्टर बैटरी जो कनेक्टर है वो आराम से निकल जा सकता है। पूरा एकदम बढ़िया तरीके से एकदम संभाल के, हीट दूसरा जगह में नहीं पड़ना चाहिए, नहीं तो बोर्ड में भी ख़राब हो सकता है। जैसे देख रहा है, जो रांगा रिमूवर वायर से हमने बढ़िया से क्लीन कर ले रहा है। बढ़िया से क्लीन हो गया है। अभी जो बैटरी का कनेक्टर है वो वाला हम बोर्ड के अंदर चेक कर ले रहा है। पहले लाइन पूरा सही है एकदम, और इसको हम अभी फिटिंग करेंगे। थोड़ा सा सफाई कर देते हैं। थोड़ा सा सफाई करने के बाद जो बैटरी कनेक्टर है इसको हम अभी फिट कर रहा है। देख पा रहा है, थोड़ा सा हल्का सा पेस्ट डालना पड़ेगा। पेस्ट डाल के अच्छा से सोल्डरिंग करना पड़ेगा। तो हम अभी पेस्ट डाल दिए थोड़ा सा, और इसको हम थोड़ा एकदम अच्छा से सोल्डरिंग करेंगे। देख पा रहा है, ये बढ़िया तरीके से एकदम अच्छा से सोल्डरिंग करना पड़ता है, तभी कनेक्शन ओके रहेगा। तभी बैटरी कनेक्शन का जो लाइन है वो ओके रहता है। जैसे देख रहा है, और एक बार पेस्ट डाल दिया है मैंने, थोड़ा सा हल्का टचअप दे दिया। हल्का सा टचअप, एकदम टच थोड़ा सा हल्का सा करके एकदम टचअप देना पड़ेगा। कनेक्टर है वो पूरी तरीके से बन चुका है अभी। जैसे देख पा रहा है, जो बैटरी कनेक्टर है उसको हम अभी 250 से 350 हीट देके वो रिमूव कर रहा है। अब लोग ज़्यादा हीट मत दीजिएगा, क्योंकि बोर्ड भी ख़राब हो सकता है। और इसका जो माइक रहता है इसका साथ, इसको भी आप लोग हीट प्रूफ टेप से अच्छी तरीके से कवर कर देना, क्योंकि माइक ख़राब नहीं होना चाहिए। इसलिए जो सिल्वर टेप है उसको कवर कर दीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा हीट नहीं लगेगा। इसको हम अभी क्लीन कर लेते हैं। और जो इसका जो कनेक्टर है उसको हम बैठाते हैं अभी। इसको बैठा के थोड़ा सा पेस्ट डाल के बढ़िया तरीके से हम सोल्डरिंग करेंगे। अभी थोड़ा सा पेस्ट डाल के चारों साइड में बढ़िया तरीके से एकदम सोल्डरिंग कर देंगे। दोनों साइड में हल्का हल्का करके पेस्ट डाल दीजिएगा लोग। फिर इसको हम अभी क्लीन कर लेंगे अच्छे तरीके से। और जो सिल्वर टेप लगाया था मैंने हटा लिया। आप लोग चार्जिंग जो कनेक्टर है, चार्जिंग सीसी जो है उसको पहले चेक करके लगाइएगा, क्योंकि हम पहले चेक कर लिया है, चेक करके लगाया। देख पा रहा है 4.2 वोल्ट आ रहा है अभी कनेक्टर में, मतलब कनेक्टर सही है अभी। जैसे देख पा रहे हैं, ये जो बॉडी है पूरा गंदगी है, इसको हम क्लीन कर ले रहे हैं थोड़ा सा। इसको हम अच्छे से क्लीन कर ले रहे हैं जो बॉडी है। फिर हम इसको सेटअप करके देखेंगे। ये जो बैक पैनल है, स्पीकर देख रहा है, जो स्पीकर वे बाजार पॉइंट में रख के आप लोग चेक कर लीजिएगा। स्पीकर पहले से काम किया हुआ है।
इसलिए हमने चेक कर लिया है स्पीकर सही है। थोड़ा सा सोल्डिंग कर देंगे, स्पीकर का जो पॉइंट है उसको हम सोल्डिंग कर दिया है फिर, क्योंकि बाद में दिक्कत नहीं हो, इसलिए थोड़ा सा पहले सोल्डिंग कर दिया है। फिर आप देख रहे हैं जो क्लीन का प्रोसेस अभी जो कर रहा है मैंने, और इसका जो ऑन ऑफ बटन और जो वॉल्यूम अप एंड डाउन बटन जो ख़राब है उसको भी हम चेंज कर दे रहे हैं अभी। ये रहा ऑन ऑफ और वॉल्यूम बटन, प्लास्टिक पर बोलता है इसको। इसका जो बैक पैनल का जो गंदगी है, थोड़ा सा ग्लू का गंदगी और जो माइल का गंदगी है, इसको हम रिमूव कर दे रहे हैं ट्विजर की मदद से। एकदम क्लीन कर रहा है अभी। क्लीन का प्रोसेस ख़त्म होने के बाद हम जो ऑन ऑफ और पावर बटन का जो प्लास्टिक जिपर है उसको हम सेटअप करेंगे। इसका जो बैक बॉडी पैनल, मिडिल बॉडी पैनल से बैक बॉडी पैनल, सॉरी, स्पीकर और एक बार मैंने चेक कर लिया है, बजिंग हो रहा है और 7 पॉइंट दिखा रहा है। फिर इसका जो वॉल्यूम इसको हम चेंज करते हैं। फिर इसका हम जो बोर्ड में जो डिस्प्ले का नीचे वाला पैनल है उसका साथ फिट कर देते हैं मेन मदरबोर्ड को। फिर इसको हम सेटअप कर देते हैं। अब लोग ध्यान से फिटिंग करने का पहले चेक कर लीजिएगा, फिर एकदम डिस्प्ले सेट कीजिएगा, क्योंकि फिटिंग डिस्प्ले सेट करने से पहले आप लोग चेक अच्छा से नहीं करोगी तो बाद में पछतावा हो सकता है। देख रहा है अभी डिस्प्ले लगा के हमने चालू किए, देख रहा है सेट ऑन हो रहा है, मतलब सेट में जो चार्जिंग का शो कर रहा है। अभी हम इसका जो ग्लू है मिडिल पैनल का उसको रिमूव करके नया ग्लू लगा रहा है। अभी इसका ऊपर जो जिस सेकंड का डिस्प्ले है उसको सेटअप करने के लिए अच्छा से ग्लू लगा दिया मैंने, और इसको हम अभी सेटअप कर रहा है डिस्प्ले को। पहले इसका होम बटन रख दिया और अभी ये सेटअप कर दिया। होम बटन थोड़ा सा मिडिल कर लेते हैं, मिडिल कर लिया है, ये अभी अच्छा से बैठ गया है। फिर और एक बार दिखा देंगे आप सबको को सेट ऑन हुआ है क्या नहीं। डीसी सप्लाई का मदद से हमने सेट ऑन करके दिखा रहा है आप लोग को। जैसे देख पा रहा है डीसी सप्लाई से 4.2 वोल्ट से प्लस में प्लस और माइनस में माइनस देके पावर ऑन किया तो जैसे फ़ोन ऑन हो गया है। देख पा रहा है काम मेरा सक्सेसफुल बन गया है। और आप लोग मेरा वीडियो देखते रहिएगा और नए नए कुछ सीखते रहिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग टू ऑल।